السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على النبي الأمين الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد البعثة المحمدية حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت من رسالت ابی الربیع محمد ابن اللیث التي كتبها للرشید الى قسطنطین ملک الروم. یہ خط ہے ابو الربیع محمد ابن اللیث نے یہ لکھا ہے کتبہا للرشید, اور یہ کس کے لیے لکھا ہے؟ ہارون رشید کے لیے. لیکن ہارون رشید کے لیے کا مطلب اس کے پڑھنے کے لیے نہیں, ہارون رشید نے ان سے لکھوایا ہے, ابو الربیع محمد ابن اللیث سے کہ تم لکھو, تو ہارون رشید کے لیے انہوں نے لکھ دیا. پھر ہارون رشید اس کو بھیجیں گے کہاں؟ بادشاہ کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے. قسطنطین کو بھیجا جو روم کا بادشاہ تھا, مطلب قیصر کو. اس میں آپ دیکھیے کہ حضرت نے کیا فرمایا ہے ابو الربیع محمد ابن اللیث کے بارے میں, کہ یہ رائٹر کون ہے. لم نعثر علی ترجمتہ, ہمیں ان کی سوانح نہیں ملی, ایسا لگتا ہے کہ ان کی تحریر دیکھ کر یہ کاتب قدیر, بڑے کاتب ہیں, بڑے ادیب ہیں, باصلاحیت رائٹر ہیں, متکلم کبیر, اور علم کلام سے بڑے واقف ہیں, ماہر ہیں. لیکن آج کل تو بہت تحقیق آ گئی ہے, تو یہ خط بھی شائع ہو گیا الگ کتاب میں. ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ خط الگ کتاب میں شائع کر دیا گیا ہے. دیکھیے, آپ کو دکھاتے ہیں ہم, یہ دیکھیے, یہ الگ شائع کیا گیا ہے. یہ خط ہے جو الگ شائع کیا گیا ہے. خالد محمد عبدہ کی تحقیق سے یہ شائع ہوا ہے. رسالت ابی الربیع محمد ابن اللیث من ہارون رشید الى قسطنطین, یہ الگ سے چھپا ہے. طبعۃ الاولی رقم الایدہ, کہاں سے چھپا ہے سب موجود ہے. ناشر مکتبۃ النافذہ, جی, اس میں انہوں نے محمد ابن اللیث کی سوانح بیان کی ہے محقق نے. محمد ابن اللیث الخطیب, ان کا نام ابو الربیع ہے. یحیٰ بن خالد کے لیے بھی یہ لکھتے تھے خط. اور ولہ ولا ان بنی امیہ, بنو امیہ سے ان کی ولا ہے, فقی کے نام سے جانے جاتے ہیں, بڑے بلاغت کے ماہر ہیں, مترسل, انشاء نثر لکھنے والے ہیں. کاتباً فقیہاً متکلماً بارعاً, بہت ہی سخی تھے. برامکا تحسن الیہ, ان کے ساتھ حسن سلوک کرتے تھے. ان کی کتابیں ہیں, یہ مختلف کتابیں, الرد علی الزنادقہ, جواب قسطنطین عن الرشید, وہی خط لکھا, شاید وہی ہے. محمد ابن اللیث الخطیب صاحب الرسائل, ان کے بہت سارے خطوط ہیں. صلاح الدین صفدی نے ان کا نسب یہ بیان کیا ہے. ثعالبی نے اپنی تفسیر میں, ثعلبی نے عبد الرحمن ابن ابی حاتم سے ان کے والد کا قول نقل کیا ہے کہ متوکل نے محمد ابن اللیث کے پاس ایک قاصد بھیجا, تو فلما اتاہ الرسول, جب قاصد آیا تو امتثلا, انہوں نے فرما برداری کی اور چلے گئے. فمر به رجل وهو یقول, جب
मुतवक्किल के पास गए तो मिस्र का गवर्नर बना दिया, 1,00,000 दिरहम दिलाए और हर जरूरत को पूरी करने का कह दिया। तब और इब्नुल जौजी ने भी इनकी नसीहत नकल की है, हारून रशीद को इन्होंने नसीहत की थी कि यहया बिन खालिद ला युग्नी अनका मिन अल्लाही शैअन, तुम्हारे लिए कोई काम नहीं आएंगे अल्लाह ताला के पास, तुमने हारून यहया बिन खालिद बरमकी को अपने और मखलूक के दरमियान हाइल बना लिया है, जब अल्लाह के सामने खड़े होगे तो क्या जवाब दोगे अल्लाह को? हारून रशीद को नसीहत कर रहे हैं, तुम कहोगे कि मैंने यहया को वजीर बनाया था, तेरे बंदों के मुआमलात का जिम्मेदार बनाया था, क्या ये हुज्जत तुम्हारी काम आएगी? और भी उनको तौबीखुन डांटा और फटकारा, हारून रशीद ने यहया को बुलाया और ये खत उनको पहुंच चुका था यहया बिन खालिद, तो यहया बिन खालिद से गोया कि इनका मुनाफिसाना ताल्लुक हो गया था बाद में, बरमकी है यहया बिन खालिद। तो यहया बिन खालिद के पास जब खत की खबर पहुंच चुकी थी, हारून रशीद ने बुलाया, जब इन्होंने नसीहत की कि यहया बिन खालिद को वजीर ना बनाओ, बहुत ही बुरा आदमी है, तो यहया बिन खालिद को बुला के पूछा मोहम्मद बिन लैस कौन है? कहा जानता हूँ। कहा कैसा आदमी है? कहा इस्लाम उसका मोतबर नहीं है। तो उनको बुलाकर मोहम्मद इब्न लैस को जेल में डाल दिया। लेकिन जब बरामिका से इनके ताल्लुक बिगड़े तो फिर जेल से निकलवाया, हाजिर हुए के फिर कहने लगे मोहम्मद इब्न लैस मुझसे मोहब्बत करते हो? तो कहा नहीं, साफ गो है। कहा नहीं, मोहब्बत कैसे करूंगा आपसे? आपने मुझे जेल में डाला, मेरे बच्चों से दूर किया, कोई गुनाह नहीं था सिवाय हासिद की बात के जो इस्लाम और मुसलमानों से बुग्ध रखते हैं। तो कहा सबक था, सच कहा तुमने, बरामिका ऐसे ही लोग थे। कायम अब उनको छुड़वाने का हुक्म दे दिया, इनको कैद से रिहा कर दिया जाए। कहा अब मोहब्बत करते हो? नहीं, लेकिन मेरे दिल में जो रंज जो गम था वो चला गया। फिर 1,00,000 रुपये दिलवाए, वो उनके पास हाजिर किए गए। कहा अब मोहब्बत करते हो? कहा अब तो मोहब्बत हो गई है, आपने एहसान कर दिया। फिर कहा कि तुम्हारे जालिम से अल्लाह ने इंतकाम ले लिया है। बहरहाल खत के ताल्लुक से क्या कहते हैं, ये जो अबू रबी ने खत लिखा है कुस्तुंतीन के लिए, दलाइल नबूवत साबित किए हैं, तो इसके अहवाल, इसका पस मंजर क्या है ये भी देख लीजिए। हारून रशीद ने ज़ग़तर रूम पर दबाव डाला और उनका मुहासरा किया, उनको जलील किया रूम वालों को, और जिजिया अदा करने पर मजबूर हुए, जिजिया लेने लगे। फिर उनको इसके साथ साथ खत भी लिखा, अल्लाह की तौहीद और अल्लाह की सिफात और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई का खत भी लिखा। और खत जो है इन्होंने लिखा अबुर रबी ने, क्योंकि ये अच्छे राइटर थे, इनसे लिखवाया गया। बहरहाल ये हारून रशीद ने गोया के अहले रूम को शिकस्त दी, और अहले रूम को शिकस्त देने के बाद जजिया वसूल किया। फिर उन्होंने हुज्जत कायम करने के लिए, इस्लाम की दावत देने के लिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के इस बात के लिए उनको खत लिखा। ये खत अबुर रबी ने रूम के लिए लिखा था, और जाहिर है बादशाह को लिखेंगे, फिर बादशाह अपनी रियाया के जिम्मेदार होंगे। तो इस खत का पस मंजर और इस कातिब का पूरा तर्जुमा भी दे दिया है। ये किताब हमने नेट से डाउनलोड की है, मकतबत क़िसस अत्तिफ़ल से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहरहाल अब आगे पढ़ते हैं, अल-बिअसतुल मुहम्मदिया।
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत। इन अल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला इस्तफ़ल इस्लाम अली नफ्सी, फरमाते हैं इस खत में, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इस्लाम का इंतखाब किया है अपने लिए कि ये दीन मेरा है। वख्तार लहू रुसुलन मिन खल्क़िही, इसके लिए अल्लाह ताला ने रसूल चुने अपनी मखलूक में से। वब्तअस कुल्ल रसूलिन बिलिसान कौमिही, हर रसूल को मबऊस फरमाया उसकी कौम की जबान के साथ, ताकि वाज़ह कर दे मा यत्तबिऊना, वो अहकाम जिनकी कौम को इत्तिबा करना है। वो युअल्लिमहुम मा यजहलून, और उनको सिखाएं जिनसे वो नावाकिफ हैं। मिन तौहीदिर रब, यानी अल्लाह ताला की तौहीद और हक के अहकाम शराइल हक, ताकि अल्लाह ताला के ऊपर लोगों की कोई हुज्जत बाकी ना रहे बादर रसूल, रसूलों को भेजने के बाद कयामत में वो ये ना कह सके कि हमें नहीं मालूम था, और अल्लाह ताला जबरदस्त हिकमत वाला है। फलम तजल रसूलुल्लाह कायमतन बिअम्रिही, तो अल्लाह के तमाम अंबिया बराबर अल्लाह के हुक्म को अंजाम देते रहे, पूरा करते रहे। मुतवालियतन अला हक्किही, और वो लगातार सिलसिलेवार आते रहे। अला हक्किही, अल्लाह ताला की जानिब से हक के ऊपर कायम रहकर। फी मवाज़िद दुहूर, गुज़श्ता जमानों में। अद्दुहूरुल माज़िया, अद्दुहूरुल मवाज़ी, माज़ियतुन की जमा मवाज़ी, ये इज़ाफ़तु सिफ़ति इलल मौसूफ़ है। व ख़वालिल, खालियतुन के मायने भी माज़ियतुन के आते हैं, खला ए मज़ा। अल-क़ुरूनुल, अल-क़ुरूनुल ख़वाली, ये भी इज़ाफ़तु सिफ़ति इलल मौसूफ़ है। व तबक़ाति ज़मान, और ज़माने के मुख्तलिफ अदवार में अम्बिया किराम तशरीफ़ लाते रहे, मुतवालियतन लगातार सिलसिलेवार। युसद्दिक़ु आख़िरुहुम बिनुबुव्वति अव्वलिहिम, और बाद के नबी पहले के नबी की तस्दीक करते। वो युसद्दिक़ु अव्वलुहुम, वो युसद्दिक़ु अव्वलहुम कौल आखिरिहिम, और बाद वाले का कौल पहले वाले की तस्दीक करता, यानी ये कहते कि वो नबी सच्चे हैं, और जो ये बात कहते वही बात उन्होंने कही, तो उसकी तस्दीक होती। وَمَفَاتِحُ دَعْوَتِهِمْ وَاحِدَةٌ, और उनकी दावत की कुंजियां मतलब बुनियादें एक थीं। لَا تَخْتَلِفُوا, उनमें इख्तिलाफ नहीं था। وَمَجَامِعُ مِلَّتِهِمْ, और उनकी मिल्लत का शिराज़ा, और मजामे मतलब यानी बुनियादी उसूल कह लीजिए जो जमा करते हैं, उनकी मिल्लत के उसूल मुल्तइमतुन मुत्तफिक थे। ला तफ्तरिको, जो जुदा नहीं थे। हत्ता तनाहतिल विलायतु वल विरासतु, यहां तक कि ये विलायत नबुवत और विरासत नबुवत, अल्लती बना ईसा अलैहि सलातु वसलाम अलैहा, के ईसा अलैहि सलातु वसलाम ने जिस पर अपनी नबुवत की बिना रखी थी, और बशरा बिहा, और फिर जिसकी बिशारत दी थी बाद के लिए, वो पहुंची ये विलायत नबुवत पहुंची नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। ईसा अलैहि सलातु वसलाम ने भी उसी नबुवत की बुनियादों पर इमारत कायम की, फिर ये नबी उम्मी तक पहुंची ये विलायत नबुवत, जिनका अल्लाह ताला ने इंतखाब किया अपनी वही के लिए, और जिनको चुना बिइल्मिही, अपने इल्म के जरिए, के अल्लाहु आलमु हैसो यजअलु रिसाला, अपने इल्म से उनका इंतखाब फरमाया। माशाअल्लाह, वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबी व अला आलिहि।